आज तूफान आ रहा है हमारे शहर में, लेकिन दरख्त ऐसे हिल रहे हैं, आसमान काला हो गया, बहुत ज़बरदस्त किस्म की एरिया है। ये दरख्त झूल रहा है, देखें। ओ माय गॉड, ये ना इस तरफ गिर सकता है, हमारी तरफ भी। तू इधर आया, तेरे ऊपर गिर जाएगा। वीडियो वाला साफ करे और एक 10 मिनट नीचे आवेगा।